अभी कुछ दिन पहले ही मध्य प्रदेश में सरकारी अस्पताल से कफ सिरप पीने की वजह से कुछ बच्चों की जान चली गई। और जब मीडिया वालों ने मोहन यादव से इसके रिलेटेड क्वेश्चन पूछा तो उन्होंने बोला ये तो कल की खबर है, आज की बात करो। सुव्यवस्था। अरे भाई ये हो गया नहीं भाई, कल की बात आप आज मत लाओ, उसको आज की बात करो ना यार। यहाँ पर मेरी बात तो सुनो भाई, तुम तो समझदार हो। मैंने कल आज वहां जाकर के जितनी प्रकार से हो सकता है वो सब करा है।